सो गाइज़ ये फ़ोन हमारे पास आया है जैक के लिए। इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं जैक की कितनी बुरी हो रखी है। इसके अंदर हम जैक डालेंगे। ये फ़ोन आया है हमारे पास, इसके अंदर नो चार्जिंग की दिक्कत है। हम आपको चेक करा देते हैं। गाइज़ आप देख सकते हैं इसमें कोई चार्जिंग नहीं है। फ़ोन भर के चालू है हमारा, देख सकते हैं गाइज़। फ़ोन के अंदर नो चार्जिंग है। इसका हमें जैक चेंज करते हैं। जैक बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा है। तो चलिए गाइज़ शुरू करते हैं। इससे पहले इसका कवर अलग कर देंगे। उसके बाद इसकी सिम ट्रे निकालेंगे, सिम ट्रे का स्लॉट। फ़ोन आप देख सकते हैं 9A हमारा फ़ोन है, रेडमी 9A। आप देख सकते हैं गाइस, ये इसका जैक है। हम इस जैक को चेंज करेंगे। ये इसका माइक है गाइस, इसके ऊपर हम थोड़ा हीटिंग टेप लगाएंगे जिससे कि माइक के ऊपर हीट ना लगे और हमारा माइक ख़राब नहीं हो। अब एसएमडी लगा के हम इस जैक को निकालते हैं। सिक्का रख लेते हैं गाइस ताकि इसके ऊपर माइक के ऊपर हीट ना लगे हमारे। अब हम एसएमडी की हीट से जैक को निकालेंगे। गाइस देख सकते हैं आप, जैक निकल चुका है। अब एसएमडी से थोड़ी ब्लैक पेस्टेड है यहाँ लगा हुआ, उसे हटाएंगे। हटाने के बाद अच्छे से क्लीनिंग करेंगे इसकी। अच्छे सफाई करने के बाद हम इसमें डिसोल्डरिंग से इसकी सोल्डरिंग को हटाएंगे। इसको आपको अच्छे से हटाना है गाइस, बहुत ही सावधानी से इसके सारे प्रिंट क्लीन कर लेंगे। और इसके बाद फिर से थोड़ी सी सफाई करेंगे थिनर से।
फिर गाइस नया जैक हम लगाएंगे और थोड़ा सा फ्लेक्स पेस्ट लेंगे और इसके चारों साइड लगा देंगे थोड़ा थोड़ा। उसके बाद आयरन से जो प्रिंट हैं हम उन्हें लगाएंगे, चारों पांचों प्रिंट अच्छे से लगा देंगे। उसके बाद जैक के दूसरी साइड हम सोल्डरिंग लगाएंगे। इस साइड भी थोड़ा सा फ्लश फ्लश लगा के हमें सोल्डरिंग लगानी है। ऊपर से थोड़ी सी सोल्डरिंग लगा देते हैं, जैक यहाँ से टूट जाता है गाइस, मैं इसलिए यहाँ पर थोड़ी सी सोल्डरिंग लगा दिया। अब इसे पीसीबी स्टैंड से हटाकर हम जैक को अच्छे से सफाई करेंगे। आप देख सकते हैं जैक हमारा बहुत ही अच्छे से लग चुका है। सफाई बहुत ही ज़रूरी होती है गाइस। अच्छे से सफाई करने के बाद हम इसे बोर्ड को फिट करेंगे फ़ोन के अंदर, सारे पत्ते वगैरह सभी लगा देंगे। उसके बाद एक स्क्रू होता है यहाँ पर, उसे अच्छे से कस देंगे। फिर रिंगर डिब्बे लगाएंगे इसकी और इसके सभी स्क्रू अच्छे से लगा देंगे। सारे स्क्रू हम लगा रहे हैं गाइस। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो उससे पहले हम एक बार चेकिंग कर लेते हैं हमारा जैक अच्छे से लगा है या नहीं। सो गाइस मैं आपके सामने लगा रहा हूँ, ये देखिए गाइस चार्जिंग हमारी आ गई है। हमारा जैक सक्सेसफुल लग चुका है। अब इसका पीछे का ढक्कन या बैक पैनल बोल सकते हैं वो लगाते हैं गाइस। ध्यान से इसे लगाना है। उसके बाद दोबारा चेक कराते हैं गाइस। देखिए हमारी चार्जिंग आ चुकी है। सो गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।